कहा जाता है जो कश्मीर की ये डिश बना सकता है वो दुनिया की कोई भी डिश बना सकता है। वेलकम टू द सीरीज जहां हम बनाएंगे कश्मीरी पंडित कुजीन की एक खास डिश। आज हम बनाएंगे कश्मीरी लेदर चामन, जिसको पनीर कलिया भी बोलते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम पनीर को फ्राई करेंगे। पनीर को फ्राई करने के बाद हम इसको पानी में कुछ टाइम तक रखेंगे। बचे हुए तेल में हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। हल्का सा सौते करने के बाद हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच हल्दी और आधा चम्मच सौंफ पाउडर। जब मसाला अच्छी तरह पक जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे पनीर और साथ में पानी भी ऐड करेंगे। नमक ऐड करने के बाद हम उसको कवर करके कुछ टाइम तक पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 गिलास गर्म दूध और उसको कवर करके कुछ टाइम तक और पकाएंगे जब तक ग्रेवी थोड़ी रिड्यूस ना हो जाए। एंड पे थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड कर देना, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। कुछ टाइम पकाने के बाद इट्स डन।